नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर प्रियंका सोनी। स्वागत है आपका TV20 न्यूज़ में। खबरों की शुरुआत करने से पहले हम आपसे निवेदन करते हैं कि लॉकडाउन का पालन करें, प्रशासन का सहयोग करें, बिना मास्क लगाए घर से ना निकले। अब रुख करते हैं आज की खबरों की तरफ। आजमगढ़ जिलाधिकारी ने कहा कि मुबारकपुर में बहुतायत सैंपलिंग कराई जाएगी। स्पेशल डिटेंशन जोन के तहत डोर टू डोर सर्वे कराया जा रहा है, जिसमें 300 लोगों को खांसी सर्दी की शिकायत मिली है, जिसके 4 दिन में सैंपलिंग करा दी जाएगी। यदि इन्हें संक्रमण नहीं होता है तो शासन को रिपोर्ट भेजी जाएगी कि मुबारकपुर स्पॉट के अलावा हॉटस्पॉट के अलावा जनपद का शेष हिस्सा लॉकडाउन का पालन करते हुए संक्रमण के विहीन है और मुबारकपुर सिटी में संक्रमण की दर नहीं बढ़ रही है और नए केसेज नहीं आ रहे हैं। इस वजह से जनपद को रेड जोन से बाहर किया जाए। जिलाधिकारी ने कहा कि यह सप्ताह हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए आप सभी जनपदवासियों से निवेदन है कि आप लॉकडाउन का सख्ती से पालन करें। आइए सुनवाते हैं कि आजमगढ़ जिलाधिकारी ने क्या कुछ कहा। मुबारकपुर उसके एरिया का तो सैंपलिंग हम बहुतायत कराएंगे, प्रारंभ भी कर दिए हैं। आज जो बचे हुए हैं उनका भी करा देंगे। जहां पर डोर टू डोर हमने स्पेशल अटेंशन जोन बना करके प्रोबेबल स्पॉट, जहां भले ही कोरोना नहीं है, एहतियातन जो 31 प्लेसेस का हमने डोर टू डोर कंप्लीट किया, उनके भी लगभग खांसी सर्दी से ग्रसित लोग लगभग 300 पाए गए। उनका भी हम अगले 4 दिनों में सैंपलिंग करा देंगे। अगर वो सब नेगेटिव आते हैं और हम लॉकडाउन का 20 तक स्ट्रिक्टली पालन करते हैं तो हम गवर्नमेंट को रिपोर्ट भेज सकते हैं कि मुबारकपुर स्पॉट के अलावा हमारे जनपद का शेष हिस्सा लॉकडाउन के और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए संक्रमण के विहीन है और मुबारकपुर और चकसिट्टी भी संक्रमण की दर नहीं बढ़ रही है। तो ऐसी स्थिति में हमारे जनपद को भी रेड जोन में नहीं रखा जाएगा। रेड जोन में आने पर और सारी पाबंदियां आ जाती हैं। इसलिए मैं बार बार निवेदन कर रहा हूं कि अगर एक सप्ताह का कंप्लीट फुल प्रोहिबिशन लागू कर लें, घरों में रहें, इस पीरियड के लिए सामान अगर किराने का सब्जी भी घर में है तब भी बाहर ना निकले, स्टॉक करने की जरूरत नहीं है क्योंकि दुकानें रोज खुलेंगी लॉकडाउन के पीरियड में भी। इसलिए अगर इस एक हफ्ते लोग घरों से ना निकलें, बहुत ही बीमारी वगैरह की स्थिति के अलावा, तो मुझे उम्मीद है कि हम